हमने अमेज़ॉन जो नवरात्रि सेल है उसमें हमने आईफोन का एक केबल बुलाया है, तो चलो इसको अनबॉक्स करते हैं कैसा आया है। हाँ। तो ये ओरिजिनल एप्पल का है, तो आप लोग इसका प्राइस देख सकते हो। हमको इसमें 100 रुपये का डिस्काउंट मिला है। लाइटनिंग टू टाइप सी, ये जो अपने एप्पल के ओरिजिनल मोबाइल के साथ आते हैं वही वाला केबल है। ये हमारा ख़राब हो गया है इसलिए हमने बुलाया है। तो ये कुछ इस तरीके की पैकिंग है, गोल गोल बड़े अच्छे से राउंड में पैक करा हुआ है। और ये यूज़र मैनुअल जो कोई पढ़ता नहीं है। ये कवर पर से भी हो जाना चाहिए ये वही और तो बोल रही थी मैं। ये देखो इस टाइप का है। इसकी मैं आपको लेंथ बताता हूँ कितनी है। पैकिंग अच्छी थी इनकी, देख सकते हो। ये इतनी लेंथ है, तो इससे अंदाज़ा आप एक निकाल सकते हो कि ओरिजिनल वाले ये देखो इसके साथ जो आया था उसमें, और ओरिजिनल जो मोबाइल के साथ आया जो मोबाइल के साथ आया था वो इस टाइप का है। मतलब उसकी लेंथ देख सकते हो, समान ही है। तो हम इसको चेक करते हैं, चालू है कि बंद। चलो ये बंद। लाओ पावर भी इसका। टाइप सी अपने एडेप्टर में लगेगा और ये अपने फ़ोन में। तो इधर आओ, फॉलो मी। लाओ फ़ोन लाओ। तो चालू हो चुका है हमारा चार्जिंग, देखो हमारे फ़ोन में। तो ये केबल अगर आप लोगों को लेना है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कमेंट एंड शेयर। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो ऐसी छोटी छोटी सी अनबॉक्सिंग वीडियो देखने के लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।